नेहाज, नेहाज, अलारम, अलार्म, क्लॉक, नेहाज अलार्म क्लॉक मतलब नेहा की अलार्म क्लॉक। नरेटर, नरेटर जो कहानी हमें बता रहा है, जो कुछ बताते हैं उसे नरेटर कहते हैं, जो सुना रहा है। RING, रिंग, रिंग, ऑफ गोes the alarm clock at 6 in the morning। तो अलार्म क्लॉक रिंग कर रही है सुबह कितने बजे? 6 o'clock, मॉर्निंग 6 o'clock। नेहा मेक्स अ फेस एंड covering her ears with a pillow, snuggles under the warm blanket। So नेहा मेक्स अ फेस, नेहा अपना मुंह बनाती है, एंड कवरिंग हर ईयर्स और अपने कानों को छुपा देती है, विद अ पिल्लो मतलब तकिया। स्नगल्स अंडर द वार्म ब्लैंकेट, और ब्लैंकेट के अंदर घुस जाती है। बट शी हैज़ टू गेट अप, लेकिन उसको पता है कि उसे सुबह उठना है। शी मटर्स टू हर सेल्फ, शी मटर्स टू हर सेल्फ मतलब वो अपने आप बड़बड़ाती है। नेहा, दिस अलार्म क्लॉक, ALWAYS, वेज, ऑलवेज, RINGS, rings at 6 and pulls me out। तो बोल रही है ये अलार्म क्लॉक 6 o'clock रिंग करती है और मुझे बेड से बाहर निकाल देती है। इट्स सो अनफेयर, इट्स सो अनफेयर, अनफेयर मतलब सही नहीं है, गलत है बोल रही है। ओ हाउ आई वुड लव टू SLE पिल्ली, स्लीप अ लिटिल लॉन्ग long, GR, longer in the morning। तो बोलिए कितना अच्छा होता अगर मुझे सुबह सोने को मिलता, मुझे बहुत अच्छा लगता बोल रही है। I wish this clock would forget its job, time। तो बोल रही है आई विश, मैं इच्छा करती हूँ, दिस क्लॉक, ये क्लॉक, फॉरगेट मतलब भूल जाए, अपना जॉब मतलब यहाँ उठाने का, अपना रिंग करने का, जो सुबह 6 बजे अलार्म लगता है वो भूल जाए। नरेटर, समथिंग फॉल्स, नेहा स्माइल्स, अब कोई चीज़ गिरती है, अब क्या गिरी होगी? अलार्म क्लॉक, और नेहा को हंसी आती है। नेहा, oh, my clock has fallen. How happy I am. Tomorrow I can get up late। तो बोलती नेहा बोलती है, ओह मेरी क्लॉक गिर गई, अब तो मैं बहुत खुश हूँ। टुमारो मतलब कल, जो आने वाला कल है, अब मैं लेट उठूँगी। नरेटर, नेक्स्ट मॉर्निंग मतलब अगले दिन, देयर इज़ नो अलार्म, कोई अलार्म क्लॉक नहीं बजती है, कोई अलार्म नहीं होती है। सो नेहा स्लीप्स एंड स्लीप्स, नेहा सोए रहती है। द स्मॉल चिपरी बर्ड, और इतने में छोटी एक बर्ड, विच कम्स टू द विंडो सिल एवरी मॉर्निंग फाइंड्स नेहा स्टिल स्लीपिंग। तो वहाँ वो एक छोटी सी चिड़िया जो चहकती है, वो देखती है विंडो में कि विंडो सिल मतलब चौखट जो होती है विंडो की, उसमें वो देखती है कि जो नेहा है वो तो सोई हुई है। बर्ड, वेक अप डियर, वेक अप फास्ट, और वो क्या बोलती है? वेक अप डियर, वेक अप फास्ट, जल्दी उठो जल्दी उठो।